सो गाइस, जैसे कि आपको पता है हमारे एरिया में जो है पानी ज़्यादा भर चुका था हमारे घर के पास। तो पानी घर के अंदर घुस रहा था भाई, लाइट भी नहीं थी, मतलब कंडीशन पूरी ख़राब हो रखी थी भाई, रह भी नहीं सकते थे वहाँ पे सही से। तो भी रिलेटिव्स के घर आ चुके हैं भाई, जब तक सब कुछ सही नहीं हो जाता तब तक यहीं रहेंगे। बाकी पानी तो यहाँ भी भरा हुआ है, पर खेत की तरफ भरा हुआ है, ये सबसे बढ़िया चीज़ है। ज़्यादा पानी तो भरा हुआ है नहीं, ये खेत है, इसकी वजह से, खेत की वजह से आपको पानी ज़्यादा दिख रहा है। बाकी यहाँ तो ठीक है यार, रह सकते हैं।